ये है दुनिया की 5 सबसे अनोइंग साउंड्स। चलिए देखते हैं कि आप इन्हें कितनी देर तक झेल पाते हो। ओके, लेवल फर्स्ट, च्युइंगम चबाने की आवाज। वैसे तो यार ये साउंड इतना भी बुरा नहीं है, बट मैं इसे झेल नहीं सकता। ओके नेक्स्ट, मच्छर की भिनभिनाहट। भाई इसे सुनकर तो ऐसा लगता है कि जैसे मेरे आसपास से कहीं मच्छर मंडरा रहे हो, बट मुझे ये साउंड बहुत इरिटेटिंग लगता है, खासकर सोते समय। ओके नेक्स्ट, अलार्म क्लॉक। ये साउंड यार मुझे बहुत बहुत इरिटेटिंग लगता है, ये काफी अनोइंग साउंड है, स्पेशली अगर मैं सो रहा हूँ और ये अलार्म क्लॉक बज जाए, लिटरली मुझे बहुत गुस्सा आता है। लेवल 4, बेबी क्राइंग। भाई बच्चों के रोने की आवाज से मुझे बहुत चिढ़ है। वैसे तो यार और सब कुछ मैं झेल सकता हूँ, बच्चों का रोना मुझसे नहीं झेला जाता। एक बार वो धीमे रोते हैं तो चल जाता है, बट वो दहाड़ मारकर रोने लगते हैं तो मेरा दिमाग हिल जाता है। फाइनल लेवल, प्लेट पर बर्तन घिसने की आवाज। वैसे अगर भाई आप यहाँ तक पहुंच गए तो आप काफी ब्रेव पर्सन हो, बट ये साउंड गाइस मैं झेल नहीं सकता, मुझे बहुत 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 ज्यादा इरिटेटिंग लगता है कांटे चम्मच को प्लेट पर घिसना। ओके, आपको कौन सा सबसे ज्यादा एनोइंग लगता है कमेंट में जरूर बताएं।